अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। तो जनाब ये कल क्या हुआ कि बहुत शदीद तूफान आया। तूफान था सच में, इतना ज़्यादा तूफान आया कि मुझे तो ना अपने सारे दरख्त देख के ऐसे लग रहा था जैसे खुदा न खास्ता भी सारे गिर जाएंगे, इतने झूल रहे थे। और बल्कि सुबह जब मैं उठी हूँ तो आपको दिखाया मैंने वो मेरे जो सुहांजने का दरख्त है उसका सारे का सारा इतना बड़ा टहना सा जो है ना वो सारा टूट के पड़ा हुआ था ऐसे ही ज़मीन पे। तो मैं शुक्र कर रही थी कि कहीं जो है ना ज़्यादा और नहीं टूट गया, और ऐसे लग रहा था जैसे पूरे का पूरे दरख्त गंजे हो गए हैं। खैर, मैं फिर आई और मुझे पता था आज माली ने नहीं आना और यहाँ पे अच्छी खासी इसकी टहनियाँ पड़ी हुई थी। तो बस फिर मैंने इसको उठा के तो साइड पे किया। मैंने कहा कि चलो ये बुरा लग रहा है इस तरह पड़ा हुआ, और इसको साइड पे करती हूँ, और अगर बाहर कोई ना हुआ तो मैं जाके ना इसको बाहर हमारे प्लाट है साइड पे खाली तो वहां पे छोड़ दूंगी मैं इसे। आजकल इतना मौसम खराब हुआ हुआ है, मतलब पता ही नहीं चल रहा ना, किसी टाइम भी बारिश आ जाती है, एकदम से काले स्याह बादल आ जाते हैं, और आज भी यही हाल है, यकीन करें। खैर जनाब, यहाँ पर तो यही हालात हैं, मौसम बहुत ख़राब है, लेकिन अब मौसम को क्या करे बंदा, देखे घर के काम तो करने ही होते हैं। और आगे ईद भी आ रही है तो मुझे था कि मैं डीप फ्रीज़र फ्रिज वगैरह सारे एक दफ़ा ना साफ़ कर दूँ। और वैसे भी मेरी आदत है कि ईद से पहले मैं फ्रिजों को अच्छी तरह से साफ़ कर देती हूँ। इस दफ़ा ना मेरे फ्रिज की हालत थोड़ी ज़्यादा ख़राब हो गई, क्योंकि इसको ना मुझे सफाई करते करते टाइम लग गया, क्योंकि मैं दो मेरे बल्कि पाँच छः चक्कर मेरे लाहौर के लगे। क्यों लगे वो बाद में बताऊंगी आपको मैं। फिलहाल तो जनाब मैं फ्रिज साफ कर रही थी और रात मैंने इसको ओपन कर दिया था, तो डीप फ्रीजर मैंने साफ कर लिया था, और आज क्या था कि मेरी हेल्पर ने भी नहीं आना था। तो मैंने सोचा कि मैंने अब सारे काम खुद ही करने हैं, तो बस फिर लग जाती हूँ। तो जैसे ही मेरे हस्बैंड गए मैंने फटाफट से जो है ना इसकी सफाई शुरू कर दी। और वैसे भी फ्रिज मैं जो है ना खुद ही साफ करती हूँ। सारे इसके ग्लास के हैं, इसके अंदर के जितने भी इसके पोर्शन बने हुए हैं ना वो सारा ग्लास है। तो फिर मुझे ये है कि वो एक दफ़ा क्या हुआ था कि मेरे से ना बस ऐसे क्रैक हो गया था, मेरे हाथ से छूट गया था। तो मैंने कहा कि ये टूटने वाली चीज़ है, अगर मेरे से टूट गई तो शायद मैं चुप कर जाऊँ, अगर मेरी हेल्पर से टूट गई ना तो। हालाँकि जो है ना उस टाइम भी नहीं बोलना चाहिए, लेकिन ये तकलीफ़ होगी कि हाय काश मैं जो है ना खुद इसको साफ़ कर लेती तो शायद ना टूटता, या मेरे हाथ से ना गिरता, या मैं ध्यान से इसको साफ़ करती, ऐसा होता मेरे ज़हन में ना। तो मैंने सोचा कि मैं हमेशा से ऐसा ही करती हूँ, मैं फ्रिज जो है ना अच्छी तरह से खुद साफ़ कर लेती हूँ। वैसे तो मैं सारे काम कर लेती हूँ, मुझे कोई तकलीफ नहीं होती काम करते हुए, लेकिन ये जो फ्रिज है ना इसको साफ करना हो ना जब, तो मुझे ऐसा लगता है बहुत बड़ा मरहला है ये मेरे लिए। मतलब बस सारी चीज़ों को निकाल के साफ करना, फिर उसको दोबारा लगाना, एक टेंशन ही है सच में। किस किस को ये बुरा लगता है फ्रिज साफ करना, ज़रा मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। तो बस जनाब यहाँ पे मैं जितनी भी चीज़ें थी उन सारों को दोबारा से लगा रही थी, और मुझे था कि मैं इसको ज़रा अच्छी तरह से नीट शीट करके तो रखती हूँ, और उसके तकरीबन आधे घंटे बाद इसको मैं चला दूंगी। पहले मैं इसे खाली चला देती हूँ, उसके बाद चीज़ें रखूंगी। वैसे एक बात तो है, जब फ्रिज साफ हो जाता है ना तो इतना खूबसूरत लगता है, और दिल करता है इसमें कोई सामान रखे ही ना, वरना फिर से भर जाएगा। ऐसे ही है ना। खैर जनाब, मैंने सारा फ्रिज साफ कर लिया। उसके बाद यहाँ पे डाला मैंने खुशबूदार सा एक डेटोल का या दो ढक्कन, और उसके बाद मैंने अच्छी तरह से वाइपर लगाया, और मैंने कहा ऊपर की सफाई बाद में कर लूंगी, पहले मैं सारा ना अच्छी तरह से फर्श साफ कर देती हूँ। फ्रिज को साफ करने के बाद ये हालात होते हैं किचन के, सभी ही होती है ना। तो बस आज तो मेरी हेल्पर भी नहीं आई, तो ये सारा काम मुझे करना है। फ्रिज मैंने साफ़ कर लिया है तो वो भी आपको दिखाती हूँ, और चलते हैं फिर इसको साफ़ करते हैं एक चुटकी में। चुटकी कोई नहीं जी, आप यकीन करें कि मैंने 10:30 के करीब इसको इसकी सफाई शुरू की है, और आहिस्ता आहिस्ता सारा काम करते करते जब मैंने टाइम देखा, किचन को साफ करते करते 2.5-3 घंटे हो गए मुझे। मैं जब जिस काम को लग जाती हूँ ना, फिर मैं उसको आहिस्ता आहिस्ता से सारा साफ करके फिर मैं छोड़ती हूँ। तो अब जनाब ये चेक करें आप मेरे फ्रिज को, माशाल्लाह कितना क्यूटू सा प्यारा सा लग रहा है ना साफ सुथरा होके। फिर मैंने इसका बाहर का ग्लास भी अच्छी तरह से साफ कर दिया, और जब ये साफ हो जाता है ना इसका ग्लास बाहर का, पूरे का पूरा इंसान सच्ची इसमें नजर आ रहा होता है। इतना अच्छा साफ सुथरा सा नीट ग्लास। वैसे मैं इसका जो ग्लास है ना वो साफ करे रखती हूँ हर टाइम, क्योंकि अगर वो किचन में ऐसे ही पड़ा हुआ निशान होना तो बड़े बुरे लग रहे होते हैं। खैर जनाब, मौसम बहुत अच्छा था, मैंने सोचा कि ऐसा करती हूँ कि कुछ ना कुछ बना लेती हूँ। तो फिर बनाए थोड़े से पकोड़े, और मैंने वैसे इतने कोई नहीं खाए थे, मैंने 2 पकोड़े और उसके बाद चाय पी थी, क्योंकि जनाब आज मुझे जाना था अपनी एक फ्रेंड के साथ बाज़ार।
मेरी ये फ्रेंड हमारी स्ट्रीट में रहती हैं, बस थोड़ी-सी दूर है हमारे से और मैं इसका काफ़ी दिनों से वेट कर रही थी। ये इस्लामाबाद गई हुई थी और इसने भी अपनी कुछ चीज़ें देनी थी और मैंने भी देनी थी और हमारी प्लानिंग थी कि हम इकट्ठे जाएँगे। तो ख़ैर जनाब अभी तो थोड़े से पकोड़े खाते हैं, साथ चाय पीते हैं और उसके बाद मैं फटाफट से निकल गई थी क्योंकि मुझे काम ढेर सारे थे। मैंने टेलर के भी जाना था, लेसेस लेनी थी और भी बहुत सारे काम थे, उसने भी करने थे। अच्छा जब हम ये सारे काम कर लेते हैं ना तो बस खुशी हो रही होती है फटाफट से जो है ना, जो गोल चौक है ना वहाँ पे जो सरवर के दही भल्ले हैं ना उनकी समोसा चाट खानी है। क्योंकि हमें बहुत अच्छी लगती है। वहाँ रश तो बहुत होता है लेकिन जब भी हम गए हैं ना हमें जगह मिल ही जाती है। तो बस चलते हैं फिर इनके समोसा चाट खाते हैं, साथ अपने कोल्ड ड्रिंक पी और अभी आप देखेंगे प्लेट इतनी यम्मी, इतनी मज़े की लग रही है कि दिल कर रहा था अभी भी दोबारा मैं खाऊँ। तो ख़ैर हम दोनों ने बैठ के खूब एन्जॉय किया, गप्पे लगाई और उसके बाद हम घर आ गए। तो जनाब ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है तो मेरे चैनल जिसका नाम है हमारी गपशप को सब्सक्राइब करें। मुझे इजाज़त दें। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।